Hello guys, a very good evening to you all. My name is Sagun Mishra and this is my YouTube channel. And today in this video we will be talking about newspaper The Hindu, that is 5th of September 2019. And we will be going across the news pages by pages. So on page number 1, as we can see, there is a news regarding four people have been designated as the terrorists by the Union government under a law that is known as the UAPA Act, that is Unlawful Activities Act. So in the month of August, agar aap logon ne news padhi hogi, so central government amended this particular act, UAPA Act, Unlawful Activities Prevention Act, and in this act they added a certain criteria that now an individual can be designated as a terrorist. Pehle kya tha ki central government or union government can declare an organization as a terrorist organization, but now a terrorist can individual can also be designated as a terrorist according to this act. Aur bhi baki do provision unko aap dekh sakte ho, this one, second one and the third one. इनको आप जहाँ पर नोट्स मेंटेन कर रहे हैं आप वहाँ पर इसको लिख सकते हो. इंपॉर्टेंट है ये, आपके SSB में काम आ सकता है, आपके इंटरव्यूज़ में काम आ सकता है, मेंस राइटिंग में काम आ सकता है, UPSC के जो एस्पिरेंट्स हैं, स्टेट कमीशन के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके मेंस आंसर राइटिंग में काम आ सकता है. एंड द फोर पीपल हु हैव बीन डेजिग्नेटेड एज टेररिस्ट आर हाफिज सईद, दाऊद इब्राहिम, मसूद अजहर and Zakir-ur-Rahman Lakhvi. These four people have been designated as the terrorists. So pehli news to ye aapki hogi. Second news is regarding Kartarpur pact stuck over fees. Yahan par Kartarpur corridor ki baat ho rahi hai, jo India Pakistan ke beech corridor develop hone wala hai jiski baat ho rahi hai. Yahan par kuch service fees ka chakkar phas raha hai and Indian authorities are not in favor of allowing Pakistan to collect service charge fees from Indian pilgrims who will be visiting this particular Kartarpur Sahib, and there are certain some reservations from Pakistani sides also that they are not allowing consular access with Indian pilgrims. So kuch baatein chal rahi hain dono authorities ke beech, and both authorities from the both side they are sitting together and they are sorting it out. सो दिस न्यूज़ इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट. एक बार आप देख लो चीज़ें क्या चल रही हैं, पता होना चाहिए. अगर लोग कोई पूछ लेता है तो यू शुड बी नोइंग दैट व्हाट आर थिंग्स गोइंग ऑन इन द करतारपुर साहिब कॉरिडोर. नाउ कम इंडिया एंड रशिया अगेंस्ट आउटसाइड इन्फ्लुएंस इन इंटरनल मैटर्स. हम सभी जानते हैं कि अवर प्राइम मिनिस्टर इज ऑन अ विजिट टू रशिया, एंड जैसा कि यहाँ पर बोला गया है कि इंडिया एंड रशिया आर अगेंस्ट एनी आउटसाइड इन्फ्लुएंस इन इंटरनल मैटर्स. यहाँ पर कश्मीर को लेके ये चीज़ बोली गई है इन इंडियन कॉन्टेक्स्ट. अगर हम रशियन कॉन्टेक्स्ट की बात करें तो देर वॉज अ प्रोविंस इन यूक्रेन नोन एज क्रिमिया. सो रशिया एनेक्स दैट पर्टिकुलर प्रोविंस थ्रू रेफरेंडम इन 2014, एंड दे आर रिगार्डिंग दैट दिस इज अवर टेरिटरी एंड दैट नाउ क्रिमिया इज पार्ट ऑफ रशिया. But Ukraine and some other international authorities are against this particular step, and so they used to criticize Russia again and again, and there are also some sanctions put up on Russia from this international organization because of this particular annexation of Crimea. So yahan par kya ho raha hai, India is particular statement ke zariye, India and Russia dono apne baat rakh rahe hain ki India ye kehna cha raha hai ki bhai article 370 par jo humne Kashmir mein baat ki hai, article 358 ko lekar jo sorry not 358 आर्टिकल 35A को लेकर जो हमने बात की है वो हमारा इंटरनल मैटर है. और सेम कॉन्टेक्स्ट में रशिया भी कह रहा है कि भाई नाम नहीं ले रहा है क्रीमिया का, बट दे आर सेइंग कि भाई दैट इज़ द इंटरनल मैटर एंड वी बोथ कंट्री डू नॉट वांट एनी आउटसाइड इंटरफेरेंस इन अवर इंटरनल मैटर्स. फाइन, ओके. सो दिस वन नेक्स्ट इज अबाउट गवर्नमेंट टू पुल आउट स्टॉप्स टू कट यूज ऑफ प्लास्टिक्स. तो यहाँ पर प्लास्टिक को कम करने की बात हो रही है, सिंगल यूज़ प्लास्टिक्स जो हम एक बार यूज़ करते हैं दोबारा हमारे यूज़ में नहीं होता है. सो गवर्नमेंट हैज़ डिसाइडेड दैट दे विल बी पुटिंग अ बैन ऑन दीज पर्टिकुलर थिंग्स, एंड दे हैव ऑल्सो स्टार्टेड दे आर प्लानिंग टू स्टार्ट अ मल्टी मिनिस्ट्रियल प्रोग्राम, एंड दैट पर्टिकुलर प्रोग्राम विल बी हेडेड बाई मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज.
सो आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है कि अकॉर्डिंग टू द यूनियन गवर्नमेंट मल्टी मिनिस्ट्रियल प्लान टू डिस्करेज द यूज़ ऑफ सिंगल यूज प्लास्टिक विच इज़ द नोडल मिनिस्ट्री. तो आपको पता होना चाहिए दैट मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज आर द नोडल मिनिस्ट्री. सो इसको देख लीजिएगा, यहाँ पर रोड कंस्ट्रक्शंस की बात हो रही है, जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उसका हम रोड कंस्ट्रक्शन में कैसे यूज़ कर सकते हैं, और श्रमदान की यहाँ पर बात हो रही है. ये देखिए श्रमदान की यहाँ पर बात हो रही है, देखिएगा श्रमदान की बात किस रेफरेंस में हो रही है. तो पढ़ लेना आप लोग इसको एक बार नोट, इसमें इसको भी नोट्स में आप ऐड कर सकते हो कि ये पर्टिकुलर मल्टी मिनिस्ट्रियल प्लान है जिसकी नोडल मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेस्ट एनवायरनमेंट क्लाइमेट चेंज होगा. सो दिस इज़ अबाउट पेज नंबर 1. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट पेज. सेकेंड पेज में ऐसा कुछ खास है नहीं. हाँ यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं. ग्रीन ट्रिब्यूनल वांट्स ऑल स्टेट्स टू प्रॉपरली डील विद हैजार्डस वेस्ट. तो यहाँ पर हैजार्डस वेस्ट की बात हो रही है. यहाँ पर बेसिल कन्वेंशन को आप थोड़ा सा देख लेना. हैजार्डस वेस्ट डील विद बेसिल कन्वेंशन 1989. इस कन्वेंशन में बात हुई है कि देर आर 180 कंट्रीज एंड दे आर टॉकिंग अबाउट टू स्टॉप हैजार्डस वेस्ट. और अभी रिसेंटली दे है इस पर्टिकुलर कन्वेंशन का एक नया समिट हुआ है जेनेवा में, एंड दे हैव अमेंडेड दिस कन्वेंशन and they have added an article under this, under the category of hazardous waste, and that article is plastic. So this is from the month of June, I think. So they have added June or May se ho sakta hai. So aap ek bar dekh lena. So Basel convention aapko pata hona chahiye kis bare mein baat karta hai. It talks about hazardous waste, and there was a convention in Geneva recently. वहाँ पर ये बात हुई है कि इस पर्टिकुलर कन्वेंशन को अमेंड किया गया है एंड दे हैव एडेड प्लास्टिक. तो आपको प्लास्टिक पता होना चाहिए कि दैट बेसल कन्वेंशन वाज अमेंडेड और प्लास्टिक को उसमें ऐड किया गया है एज ए आर्टिकल, एज एन हैजार्डस वेस्ट. सो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट. आर्टिकल कुछ ज़्यादा खास नहीं है, बस यहाँ पर मैंने हैजार्डस वेस्ट की बात हो रही है तो आपको मैंने बताना बेहतर समझा कि बेसल कन्वेंशन हैजार्डस वेस्ट के बारे में बात करता है. सो प्लीज़ लुक आफ्टर. नेक्स्ट इज़ अबाउट अ प्रोजेक्ट for project for reducing weights of school bags in Rajasthan. यहाँ पर राजस्थान गवर्नमेंट बच्चों के स्कूल बैग्स हैं उनको एक पर्टिकुलर लिमिट में कम करने का प्लान कर रही है. सो इस न्यूज़ को भी आप देख सकते हो. स्टेट वाइज इट इज़ इम्पॉर्टेंट न्यूज़ एंड राजस्थान इज़ द फर्स्ट स्टेट when it is when it comes to reducing of school weights of school bag is concerned. Then moving on to our next page. यहाँ पेज नंबर 4 and 5 में इतना कुछ खास है नहीं, पॉलिटिकल बातें हो रही हैं यहाँ पर. देन कमिंग ऑन टू नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 6. ये वन डे एग्जाम के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. इकोलॉजिस्ट माधव गॉडगिल रिसीव्स कर्मा अवार्ड. तो ये देख लीजिएगा कर्मा अवार्ड किसको मिला है इस बार, इट इज़ इम्पॉर्टेंट. ये नोट्स में आप अपने मैंशन कर सकते हो, ठीक है. और नेक्स्ट यहाँ पर आ जाते हैं आर्टिफिशियल ब्रीडिंग मोटेड फॉर कैटल. बेसिकली पेज नंबर 7 की हम बात कर रहे हैं. तो यहाँ पर आर्टिफिशियल ब्रीडिंग की बात हो रही है. आर्टिफिशियल ब्रीडिंग यहाँ पर अगर हम वन लाइनर अगर हम बात करें, इट इज़ रिगार्डिंग सेक्स सॉर्टेड सेमेन. ऐसे सेमेन की यहाँ पर बात हो रही है कि वो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन से काऊ के अंदर इंसर्ट किया जाएगा एंड द ऑफस्प्रिंग विल बी अ फीमेल काफ नॉट अ मेल काफ, ठीक है. इट विल बी अ फीमेल काफ. द ऑफ स्प्रिंग और द बेबी विल बी अ 90% चांसेज आर देयर दैट द बेबी विल बी अ फीमेल काफ नॉट अ मेल काफ. सो इसको इसके रिगार्डिंग इसको पढ़िएगा आप लोग, इंपॉर्टेंट है, अच्छा आर्टिकल है, आप पढ़ सकते हो इसको. नेक्स्ट इज यहाँ पर आई एम ए ने थोड़ा सा यहाँ आई एम ए को सजेशन दिया गया था कि मिनिस्ट्री जो है हेल्थ मिनिस्ट्री जो है एक लॉ प्रपोज कर रही है कि ज़्यादातर जो हॉस्पिटल्स में हम देखते हैं अगर किसी पेशेंट की डेथ हो जाती है तो जो उसके साथ वाले होते हैं दे यूज़ टू बिहेव वेरी बैडली विद द डॉक्टर्स एंड दे यूज़ टू बीट देम, दे यूज़ टू लिंच देम. तो इस चीज़ से बचने के लिए यहाँ पर जो हेल्थ मिनिस्ट्री है इन्होंने एक लॉ का प्रावधान बनाया. दे आर थिंकिंग अबाउट टू इनेक्ट अ लॉ एंड दे हैव आस्क्ड सजेशन फ्रॉम द IMA कि आप हमको सजेशन बताइए, हमने ऐसा सोच रखा है, आप बताइए आपके हिसाब से ये चीज़ें ठीक हैं कि नहीं. सो हैव कि दे द IMA हैज़ गिवन देम हैज़ सेड देम कि सिर्फ लॉज ही नहीं चीज़ों को रोक सकते हैं, पीपल शुड ऑल्सो बी थिंकिंग अबाउट दिस विद इन देम सेल्फ कि ये जो ये लोग करते हैं दैट इज़ लिंचिंग और डॉक्टर्स को मारना, ये इतना ठीक है कि नहीं.
मूविंग ऑन टू नेक्स्ट पेज दैट इज़ ऑन एडिटोरियल. थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है आज, आज हम थोड़ा ज़्यादा बात करेंगे इसके बारे में. लिसन टू द अनस्पोकन, यहाँ पर बात हो रही है कश्मीर में जो जो लोगों के कम्युनिकेशन को बंद कर दिया गया है और जो लोग कह रहे हैं कि भाई वी आर नॉट एबल टू कॉन्टेक्ट अवर रिलेटिव्स एंड वी आर नॉट एबल टू नो अबाउट द वेल बींग्स ऑफ अवर रिलेटिव्स, तो उनको ध्यान में रख कर थोड़ा सा ये आर्टिकल है, इसको आप लोग एक बार गो थ्रू कर हो जाओ. अच्छा आर्टिकल है, यू कैन गो थ्रू इट. नेक्स्ट इज़ रिगार्डिंग ट्रेंडिंग टू द हार्ट, यहाँ पर कार्डियोवास्कुलर डिजीजेज के बारे में बात हो रही है, कैसे एक लो अर्निंग इकॉनमी और कैसे एक हाई लेवल इकॉनमी में कार्डियोवास्कुलर डिजीजेज जो हैं, जो हार्ट अटैक्स हैं बेसिकली, जो लो इनकम इकॉनमीज़ हैं वहाँ पर ज़्यादा होते हैं, क्यों होते हैं, इस बारे में यहाँ बात की गई है. इंडिया इज़ अ लो अर्निंग इकॉनमी, ठीक है, तो यहाँ पर इंडिया के बारे में बात हो रही है, तो इसको आप लोग एक बार पढ़ सकते हो. दिस आर्टिकल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, स्ट्रीमिंग बैक इनटू द इंडियन पैसिफिक, इंडो पैसिफिक. सो यहाँ पर जैसा कि मैं पता है मोदी जी रशिया गए हुए हैं एंड ही इज़ हैविंग सम सॉर्ट ऑफ डायलॉग विद द रशियन प्रेसिडेंट एंड दे आर टॉकिंग अबाउट दिस इंडो पैसिफिक, हाउ दिस इंडो पैसिफिक रिलेशन कैन बी बिल्ट इन स्ट्रॉन्गर, टॉकिंग इन कंसिडरेशन अबाउट द कंट्रीज सिचुएटेड इन दिस पर्टिकुलर रीजन. सो यू कैन रीड दिस आर्टिकल. नेक्स्ट इज अबाउट NRC, यहाँ पर बात हो रही है इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू कॉन्टेक्सटलाइज द NRC. सो इट इज़ NRC के फेवर में थोड़ा ये आर्टिकल बात कर रहा है कि बाकी सब ठीक है, लूप होल्स हैं जिसमें कुछ लोगों की अगर हम इस चीज़ों को साइड में रख दें तो. जैसे यहाँ पर कह रहा है लाइन देखिए, एरर्स असाइड द प्रोसेस वॉज रिगरस मैथोडिकल एंड डिड नॉट टारगेट एनी पर्टिकुलर कम्युनिटी. सो यहाँ पर जो अभी बहुत सारी बातें हो रही हैं कि यहाँ पर बहुत सारी कम्युनिटी को अलग कर दिया गया है, बहुत सारी कम्युनिटी को टारगेट करके कम्युनिटी को, उस कम्युनिटी के लोगों को वहाँ से हटाया जा रहा है, ऐसा नहीं है. आप इस आर्टिकल को पढ़ेंगे आपको पूरा ब्यौरा पता चलेगा कि यहाँ पर बात क्या हो रही है, दिक्कत क्या आ रही है और कैसे कैसे स्ट्रगल किया गया है इस पर्टिकुलर डेटा को NRC को मेंटेन करने के लिए. फाइन, नेक्स्ट इज रिगार्डिंग इंडियाज़ क्लाइमेट स्कोर, हाई ऑन वल्नरेबिलिटी लो ऑन रेजिलियंस. तो यहाँ पर हम कितने अपने एनवायरनमेंट के लिए एज अ डेवलपिंग कंट्री हाउ मच वी आर डूइंग टू मेक अवर एनवायरनमेंट हेल्दी क्लीन गुड फॉर पीपल टू टेक ब्रीथ. सो आप इस आर्टिकल को देखो, इसको पढ़िए, इट इज़ गुड एंड इम्पॉर्टेंट है, ये पढ़ लो आप. UPSC ज़्यादातर हमने जो कॉम्प्रिहेंशन वगैरह होते हैं इन्हीं में ऐसे ही आर्टिकल्स को उठा के रख देता है. कॉम्प्रिहेंशन वगैरह जो आपके पैसेजेस वगैरह आते हैं UPSC में, CDS NDA वगैरह में ऐसे ही आर्टिकल्स आ जाते हैं, तो फिर पढ़ना ज़रूरी है. तो इसको पढ़ लीजिएगा, आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी फॉर मेन्स आंसर राइटिंग फॉर SSBs एंड ऑल. प्लीज़ गो थ्रू इट. नेक्स्ट इज़ रिगार्डिंग दिस रशियन आर्म्स टू गेट इंडियन पार्ट्स. सो दिस आर्टिकल इज़ इम्पॉर्टेंट दैट वी इंडियंस रशिया में जो आर्म्स बनेंगे उनके जो पार्ट्स हैं वो इंडिया में डेवलप हो गए, रशिया को एक्सपोर्ट किए जाएंगे. और यहाँ पर जो लास्ट पैराग्राफ है दिस वन, यहाँ पर इंडिया ने रशिया के साथ एक हाइड्रोकार्बन सेक्टर में एक ट्रीटी साइन की है, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, दिस इज़ इम्पॉर्टेंट. इंटरनेशनल में यहाँ पर ये देखिए थोड़ा सा, यहाँ पर नेपाल के बारे में बात हो रही है, नेपाल मीडिया बिल्स इरोड फ्रीडम ऑफ स्पीच. नेपाल में जो गवर्नमेंट है वो एक मीडिया के लिए बिल लेके आई है, सेम बिल वाज ब्रॉट इन अनदर कंट्री इन नेम एज सिंगापुर एंड दैट पर्टिकुलर एक्ट वाज इनएक्टेड देयर. तो वहाँ पर भी कुछ लोगों ने कहा कि दिस इज अगेंस्ट फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन स्पीच एंड एक्सप्रेशन, यहाँ पर भी कुछ ऐसी बातें उठ रही हैं. सो आप लोग देख सकते हो कि पूछ ले, क्वेश्चन पूछ सकता है कि विच कंट्री हैज़ डिसाइडेड टू इनैक्ट बिल, इनैक्ट अ लॉ ऑन स्पीच. सो आप इसको देख सकते हो, दिस इज़ तेहरान. नाउ यहाँ पर हमको पता ही है कि भाई 2015 में जो ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर जो P5+1 कंट्रीज़ ने ईरान के साथ जो न्यूक्लियर ट्रीटी साइन की थी, उसको राइट नाउ जो करंट प्रेसिडेंट है हमारे ट्रंप साहब, उन्होंने उसको कैंसिल कर दिया है कि इट इज़ नॉट इन आवर फेवर. और यहाँ पर दिस ट्रीटी, हिज टर्म वॉज दैट हिज दिस ट्रीटी इज़ डिज़ास्ट्रस, यही वर्ड थे उनके. तो उन्होंने इस पर्टिकुलर वर्ड को यूज़ करके वो ट्रीटी को ख़त्म कर दिया. बट देर आर 3 यूरोपियन कंट्रीज, दैट इज़ ब्रिटेन, फ्रांस एंड जर्मनी, दे आर हेल्पिंग आउट ईरान टू कम आउट दिस पर्टिकुलर थिंग एंड टू हेल्प इन देयर न्यूक्लियर कमिटमेंट्स. सो ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, आज का पेपर थोड़ा सा बड़ा है,
थोड़ा सा लंबा है तो थोड़ा सा न्यूज़ ज़्यादा है इसमें। ये इंपॉर्टेंट है, इंडिया अमंग टॉप 10 नेशंस इन गोल्ड रिजर्व। अभी तक इंडिया की रैंक लास्ट जब गोल्ड रिजर्व आया था उसमें इंडिया की रैंक 11 थी, नाउ इट हैज़ बीन इन द टॉप 10 नेशंस। नेशंस से बात करेंगे इंडिया इज़ एट द रैंक 10, बट अगर उसमें एक ऑर्गेनाइजेशन भी है इंडिविजुअली, अगर हम ऑर्गेनाइजेशन की बात करें इंडिविजुअली, अगर हम कंट्रीज़ की बात करेंगे तो इंडिया की रैंक आती है 9, बट इसमें थर्ड नंबर पर अगर हम IMF को जोड़ देते हैं, बिकॉज नंबर 1 पे USA है, सेकेंड पे जर्मनी है, थर्ड पर इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड, इसको भी हम जोड़ देते हैं तो इंडिया की रैंक 10 हो जाती है। मतलब अगर सिर्फ हम कंट्रीज़ की बात करेंगे तो इंडिया की रैंक 9 है अकॉर्डिंग टू द लेटेस्ट डेटा, लेटेस्ट गोल्ड रिजर्व, बट अगर हम इसमें एक IMF को भी जोड़ देते हैं तब इंडिया की रैंक 10 हो जाती है। इस चीज़ को याद रखिएगा, कंट्रीज़ के बारे में पूछ रहा है, इंडिविजुअली कंट्रीज़ के बारे में पूछ रहा है, ओवरऑल पूछ रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इज़ रिगार्डिंग दिस पेज, यहाँ पर एक फैक्ट है, द टू लार्जेस्ट वेल स्पीसीज आर फिन एंड ब्लू, द माइटी ब्लू वेल इज़ द लार्जेस्ट एनिमल अलाइव। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं अगर चाहें तो। नेक्स्ट यहाँ पर इंडेक्स की बात हो रही है, वियना हैज़ अगेन हैज बीन रिगार्डेड एज द मोस्ट लाइवेबल सिटी, और सेकेंड टाइम इन अ रो है, और इसने एक पर्टिकुलर सिटी है उसको पीछे किया, आई थिंक इट्स मेलबर्न, येस इट्स मेलबर्न, मेलबर्न को उसने पीछे किया 2018 में, जबकि मेलबर्न 2018 से पहले इट वॉज द मोस्ट लाइवेबल सिटी फॉर द पास्ट 7 ईयर्स। मीन्स अगर हम बात करें 2011 से 2018 तक मेलबर्न वॉज द मोस्ट लाइवेबल सिटी, बट 18 से क्या हुआ है, चेंजेस आए हैं, ऑस्ट्रिया हैज़ बिकम द मोस्ट लाइवेबल सिटी इन द ईयर 2018, नाउ अगेन इन द ईयर 2019, और इंडिया का एक ही एक जो सिटी है जिसकी हम बात करें दैट इज़ न्यू दिल्ली, इसकी रैंक कितनी है थोड़ा ये देख लीजिएगा, हैज़ बीन रैंकिंग टू 118, ड्रॉप ऑफ 6 रैंक, मतलब लास्ट टाइम 112 थी, अभी 118 हो गई है, क्योंकि वहाँ पर आपको पता है एयर पोल्यूशन क्या हाल है, सो दैट्स वाई यहाँ पर जो पर्टिकुलर इंडेक्स है इसमें इंडिया की रैंक को, जो न्यू दिल्ली की रैंक है सॉरी, उसमें काफ़ी फॉल हुआ है यहाँ पर। और यहाँ पर एक बेसिक फुटबॉल गेम है, मलेशिया में खेला जाता, मेक्सिको में खेला जाता था सॉरी, उलामा, तो आपको ज़्यादा कुछ पढ़ने वाला नहीं है इसमें, आपको बस ये पता होना चाहिए कि उलामा क्या है, दिस इज़ इम्पॉर्टेंट। सो थोड़ा सी आज वीडियो बड़ा हो गया है क्योंकि आज न्यूज़ ज़्यादा थी, और एक्सप्लेन थोड़ा सा मैं करना बेहतर समझता हूँ कि एकदम से आप लोगों को फैक्ट बता दूंगा तो आप लोग भी सोचोगे कि यहाँ फॉर्मेलिटी हो रही है, बट यहाँ फॉर्मेलिटी नहीं हो रही है, जो चीज़ मुझे बताना चाहिए डिटेल में वो मैं बताता हूँ, आप लोगों को पता होना चाहिए क्या लिखना है, चीज़ें क्या आपको स्किप करनी है, सो थोड़ा सा टाइम लगता है। आई होप आई हैव कवर्ड ऑल द थिंग्स टू इन टुडेज़ न्यूज़पेपर, थैंक यू एंड हैव अ गुड डे एंड गॉड ब्लेस यू।